क्या हुआ उपेंद्र जी, कैसा रहा? टाइपिंग अच्छा रहा, लेकिन एक बार टाइपिंग लेकर दूसरा बार टाइपिंग लिया गया है। अच्छा, मतलब कुछ कैसा रहा, परीक्षा कैसी रही? बढ़िया रहा, अच्छा रहा। टाइपिंग में कोई दिक्कत भी हुआ? नहीं नहीं, हिंदी इंग्लिश दोनों हो गया है। हिंदी दोनों हो गया। कैसे, कितना बना है, कितना टाइप किया? हम जितना लिमिट। काउंसलिंग के लिए क्या चाहिएगा, बीएसएससी को क्या कहना चाहिएगा एक संदेश के तौर पर कि काउंसलिंग कब कराए? जितना जल्दी हो कराएं, वेट करने से क्या फ़ायदा। अच्छा, जब आपने भरा होगा फॉर्म तब तो शादी नहीं हुई होगी नहीं उस समय, नहीं, और अभी कितने बच्चे हैं? वो पहले बच्चा है। तो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। लाइव नेशन 7 में आपका स्वागत है। मैं शादाब मलिक। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। बीएसएससी ने 1218 नया रिज़ल्ट दिया अपनी गलती मानते हुए, और उसके बाद उनकी परीक्षा हुई, मेंस हुआ। 23 अक्टूबर को रिज़ल्ट आया और उसके बाद ये लोग सेंटर पर मौजूद हैं टाइपिंग और शॉर्ट हैंड टेस्ट के लिए। ये सेंटर है आईऑन डिजिटल जोन, यहाँ पर आए हुए हैं ये अभ्यर्थी। इन्होंने टाइपिंग दिया है, हम इनसे जानेंगे कि कैसी रही परीक्षा, क्या कुछ हुआ। सर मेरा टाइपिंग इंग्लिश में था सर, और मैंने 25 वर्ड पर मिनट मारा है, और एरर लगभग नहीं किया है। 95% प्लस ही मेरा होगा, मतलब मैंने गलती कम किया है मैंने सर। लेकिन हाँ, ये प्रॉब्लम हुआ यहाँ पर, जब पहला टाइपिंग जब 45 मिनट का टाइम दिया गया था, तो पहले में जो है ना, मतलब कंप्यूटर में कुछ एरर आ गया, कुछ प्रॉब्लम आ गया सिस्टम में। तो सब लोग का जो टाइपिंग दिया, तो उसके बाद फिर मतलब दोबारा टाइपिंग लिया सबको, आधा घंटा बिठाकर पानी वानी पिलाया, आधा घंटा हम लोग को वेट करना पड़ा। मतलब वो स्टार्टिंग वाला जो टाइपिंग था ना, पूरा ख़त्म हो गया। एक्चुअली ये हुआ कि इंग्लिश का टाइपिंग तो हुआ, बट हिंदी में जो लिखा हुआ जो आता है, लैंग्वेज जो लिखा आता है, जो देख के लिखना रहता है, वो आ ही नहीं रहा था, उसमें प्रॉब्लम हो रहा था। तो सब लोग को फिर से बायोमेट्रिक किया, फिर से सब लोग को जांच किया, और उसके बाद फिर से सबको बिठाया, सिस्टम दिया, और उसके बाद फिर से सबको टाइपिंग लिया। यानी कि हम लोग को 45 मिनट, 1.5 घंटा का टाइम लग गया हम लोगों को, एक्स्ट्रा टाइम लग गया। पहले जो टाइपिंग हम लोग दिए 45 मिनट का, वो ख़त्म हो गया। मतलब अंदर का कोई सिस्टम इनके दोष था? हाँ, पूरा सिस्टम में प्रॉब्लम में था। मतलब जितना भी मतलब स्टार्टिंग में टाइपिंग हो रहा था, तो पूरा में कुछ एरर आ गया, मतलब कम टीसीएस की तरफ से ही ये प्रॉब्लम हुआ था। फिर दोबारा सबको किया गया बायोमेट्रिक, फिर दोबारा टाइपिंग लिया गया सबका। आपका नाम? मेरा नाम शत्रुघ्न प्रसाद है। क्या हुआ, क्या दिक्कत है सर, सर्वर से ऊपर से सर्वर में प्रॉब्लम थी, इसके वजह से फर्स्ट पेज में तो इंग्लिश का टाइपिंग चली है पूरी होल टाइम के लिए, 10 मिनट के लिए, लेकिन उसके बाद हिंदी टाइपिंग के लिए 10 मिनट गैपिंग के बाद जब स्टार्टिंग हुआ तो पूरा पैसेज हिंदी का नहीं आया। इसके वजह से सिस्टम को रीओपन किया गया शुरू से। और भी अभ्यर्थी हैं, हम उनसे भी जानेंगे। आपका नाम? उपेंद्र कुमार। उपेंद्र कुमार जी, क्या हुआ उपेंद्र जी, कैसा रहा? टाइपिंग अच्छा रहा, लेकिन एक बार टाइपिंग लेकर दूसरा बार टाइपिंग लिया गया है। अच्छा, मतलब कुछ सिस्टम का दोष था? हाँ, वो कथिए का मतलब जो परीक्षा ले रहे थे ना एजेंसी, उसका ही दोष है। हाँ, दोबारा हम लोग टाइपिंग दिए, टाइम ज़्यादा लगा, और क्या, 1 घंटा। फिर आप कब भरे थे फॉर्म? हम 2014 में ही भरे फॉर्म। 2014 में भरे थे। तो अचानक से रिजल्ट आ गया, फिर परीक्षा इतनी जल्दी हो गई, तो कैसी थी तैयारी? टाइपिंग हम तो 1 महीना किए, जितना दिन से, जब जैसे रिजल्ट आया ना, जब ऐसे करके दिए। और ऐसे मारे, वहाँ मारते थे जब सीखते थे तो 32 के 30 के ऐसा स्पीड आता था, तो यहाँ भी मारे वैसे ही। हाँ, मतलब उम्मीद है? हाँ, उम्मीद तो है कि रिजल्ट आना चाहिए। और कैसे आए सेंटर पर, दिक्कत भी हुआ? हाँ, वहाँ से आए ट्रेन से वहाँ तक, जहानाबाद से। कहाँ से आए? जहानाबाद से आए पटना ट्रेन से, और फिर पटना से आए सेंटर तक बस से आए। बहुत सारे अभ्यर्थी हैं जिनकी परीक्षा हुई है, हम उनसे भी जान रहे हैं। आपका नाम? पप्पू सिंह। बच्चू सिंह, कहाँ से आए आप? कहाँ से आए? इलाहाबाद। इलाहाबाद से आए? वहीं तैयारी करते हैं रह के। वहाँ रह के तैयारी करते हैं। घर कहाँ हुआ? क्या हुआ? घर यहीं बिहार में ही है। बिहार में कहाँ पे? मोतिहारी। कैसा रहा, परीक्षा कैसी रही? बढ़िया रहा, अच्छा रहा। टाइपिंग में कोई दिक्कत भी हुआ? नहीं नहीं, हिंदी इंग्लिश दोनों हो गया है। हिंदी दोनों हो गया। कैसे, कितना बना है, कितना टाइप किया? हम जितना लिमिट था, स्पीड मांगा था, उतना हो गया है। उतना हो गया। क्या लगता है कि होना चाहिए? होना चाहिए, अब देखते हैं, मेरिट आएगी तो देखेंगे। काउंसलिंग का क्या लग रहा है, क्या आप कहना चाहेंगे आयोग से कि जल्दी कराए? हाँ, और क्या, कई साल हो गए भर्ती को, जितनी जल्दी हो जाए अच्छा ही रहेगा। कितना दिन पहले भरे थे?
आप कब भरे थे? 2016 वाले 16 में। आपका नाम? किरण कुमारी किरण कुमारी। कहाँ से हैं आप? गया। गया से। कैसा रहा आपका ये टाइपिंग? अच्छा रहा। कब भरी थी फॉर्म? 2014। 14 में। तो अचानक से जो रिजल्ट आया तो उम्मीद थी कि अचानक रिजल्ट आने वाला है? नहीं। कोई उम्मीद नहीं था। फिर जो रिजल्ट आया और उसके बाद टाइपिंग हुई तो टाइपिंग पहले से कर रही थी या फिर इसी कम समय में तैयारी की? पहले से था और उसके बाद प्रैक्टिस किए कम समय में। तो आपका शॉर्ट हैंड था या टाइपिंग? टाइपिंग। शॉर्ट हैंड है लेकिन बच्चा कोई लेने वाला नहीं। अच्छा, तो हो गया सबको। हो गया। काउंसलिंग के लिए क्या चाहिएगा? बीएसएससी को क्या कहना चाहिएगा एक संदेश के तौर पर कि काउंसलिंग कब कराए? जितना जल्दी हो कराए, वेट करने से क्या फ़ायदा। अच्छा, जब आपने भरा होगा फॉर्म तब तो शादी नहीं हुई होगी नहीं। उस समय? नहीं। और अभी कितने बच्चे हैं? वो पहला बच्चा है। तो जब परीक्षा देने गई तो आपका दिल तो यहाँ भी लगा होगा बच्चे में? हाँ लगा था। कितने दिन की है बच्ची? हाँ अभी 4 महीना। 4 महीने की बच्ची है। और आप जब अंदर गई तो आपके ये कौन देख रहा था बच्चे को? हस्बैंड। आपके हस्बैंड देख रहे थे। ये परीक्षार्थी हैं, इन्होंने भी परीक्षा दी है और कई अभ्यर्थी हैं जिन्होंने 2014 में ही फॉर्म भरा। 2014 के बाद एक लंबी प्रक्रिया 2021 के अंत तक चल रही है और अभी तक प्रोसेस जारी है। अब देखना है कि आज अंतिम परीक्षा हो गई है। 1218 जो अभ्यर्थी थे उसमें से कितने लोग आए हैं, क्या हो रहा है, ये सब कुछ हम आपको बता रहे हैं, अपने वीडियो के ज़रिए से आपको अपडेट कर रहे हैं। अब देखना है कि ये जो परीक्षा हुई है इसका रिज़ल्ट कब जारी करता है आयोग और कब काउंसलिंग की तारीख़ निकालता है, क्योंकि काउंसलिंग की तारीख़ को लेकर, कट ऑफ को लेकर, मार्क्स को लेकर अभ्यर्थियों ने पहले ही ऐलान किया हुआ है कि 15 नवंबर को महाआंदोलन होगा और महाआंदोलन में ये मांगों को लेकर आवाज़ उठाएंगे आयोग से। तो आप देख रहे हैं कि अभी भी जो परीक्षा का जो अभ्यर्थी हैं, जो दिव्यांग हैं, कितनी मुश्किल से परीक्षा के सेंटर पर पहुंचे हैं और वो अंदर जा रहे हैं। ऐसे लोग भी हैं जिनको आने में भी परेशानी हुई है। बहरहाल आयोग को अब चाहिए कि वो इन चीज़ों पर ध्यान दे और काउंसलिंग की तारीख़ जितनी जल्दी हो, इनका कहना है अभ्यर्थियों का कि वो काउंसलिंग की तारीख़ निकाल दे, क्योंकि एक लंबी समय की प्रक्रिया और लंबे समय का इंतज़ार की हद अब बहुत पार हो चुकी है। आप बने रहें, देखते रहें हमारा वीडियो, हम आपको लगातार अपडेट करते रहेंगे। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। फेसबुक के जरिए देख रहे हैं तो पेज लाइक करें, साथ ही ट्विटर हैंडल पर हमें फॉलो ज़रूर करें। धन्यवाद।